बरकरार करते रहे और काफी देर तक बाहर मौजूद रहे। जल्जले के ये झटके इतनी भी शदीद थे कि ये कोई हिमालय की पहाड़ियों में थी और इसकी गहराई इंतहाई कम थी। ड्यूरेशन ज्यादा थी, इसलिए ज्यादा शदीद झटके महसूस किए गए हैं। अच्छा, मुमताज बंगश, ये बताएगा कि कोई नुकसान की इत्तलात मौसूल हुई खैबर पख्तूनख्वा से या कुछ मुल्हिका इलाकों से? अभी तक कोई खास इत्तलात नहीं आई किसी जानी नुकसान की, लेकिन कई ऐसी जगहों पे जहाँ पे कच्चे मकानात हैं वहाँ पे ये खदशात मौजूद हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल किसी बड़ी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अच्छा मुमताज बंगश, ये भी इत्तलात मौसूल हुई है कि पेशावर के एक स्कूल में भगदड़ मची है जिसके नतीजे में 4 बच्चे जख्मी भी हुए हैं। क्या हुआ वहाँ पर? वहाँ पे अरबाब रंडी का स्कूल है, वहाँ पे क्योंकि जल्जले की झटके इंतहाई शदीद थी और जगह इंतहाई कंजस्टेड थी, इसलिए जब बच्चे बाहर निकल रहे थे तो वहाँ पे काफी खौफ हिरास था। वहाँ पे भगदड़ मच गई है तो एक दूसरे के ऊपर बच्चे गिर गए। ठीक है मुमताज बंगश, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। हमें मानसरा से ज्वाइन करेंगे हमारे नुमाइंदे जाहिदार। ये बताएगा कि जो बालाई इलाके हैं वहाँ पर क्या सूरत हाल है इस वक्त, खासतौर पर आजाद कश्मीर? हेलो जी जाहिद, क्या आप हमें सुन सकते हैं? बताएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त आजाद तरीन? जी, मनसा का इलाका बालाकोट, नारान, कारान और इसके इलाके छतर प्लेन, काला ढाका के इलाके अभी वो सुकून है। अभी तक कोई जल्जले से कोई नुकसान नहीं हुआ, लेकिन जल्जले के झटके शदीद से लोग कलमा तैयबा पढ़ते हुए घरों से बाहर निकल आए। और जी सही जी बताइए जाहिदार। लोग घरों से कलमा तैयबा पढ़ते हुए ग्राउंडों की तरफ निकल आए और अभी तक यहाँ कोई नुकसान के इत्तलात ठीक है, नुकसान की इत्तलात नहीं मिली। मानसहरा में कोई जल्जले के झटके महसूस किए गए, वहां पर कोई किसी किस्म का नुकसान हुआ? नहीं, अभी तक ऐसी कोई इत्तलात नहीं पूंजी के कोई नुकसान हुआ। जी ठीक है जाहिदार, आप तमाम तर सूरत के ऊपर नजर रखिए। आपसे मजीद अपडेट्स भी इस बारे में जानेंगे। आपको ये बताएं कि बलोचिस्तान में एक घर की छत भी गिर गई जिसके नतीजे में एक बच्ची जाँ बहक हुई है, जबकि मुतादिद अफराद जख्मी भी हुए हैं। तिबी इमदाद उन्हें मुहैया की जा रही है। गुजरात, जहलन, दीपालपुर, हसन अब्दाल में भी जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं। आपको बता दें कि आजाद कश्मीर में भी जल्जले के शदीद झटके महसूस किए गए, जहां कोटली, रावलाकोट, मीरपुर खास, पलंदरी और दीगर मकामात पर जल्जले के शदीद झटके महसूस किए गए हैं। इसके साथ साथ बालाकोट, नारान, कागान में भी इत्तलात यही मौसूल हो रही है कि जल्जले के झटके महसूस किए गए हैं, लेकिन किसी किस्म के किसी जारी नुकसान की इत्तला मौसूल नहीं हुई। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जल्जले के बाइस लोग शदीद खौफ व हरास में मुब्तला होकर घरों और दफातर से बाहर निकल आए और कलमा तैयबा का विर्द करते रहे। खौफ व हरास भी फैल गया, जबकि इस्लामाबाद में जल्जले के वक्त सुप्रीम कोर्ट में केसेस की समाअत के दौरान मुखला और दीगर अफराद अदालत से बाहर आ गए, जबकि समाअत में कुछ देर का वक्फा भी कर दिया गया।